by আমাদের জল হয়েছে আমাদের জীবনের সবচেয়ে মূল্যবান জিনিস এটা ছাড়া আমাদের জীবন শুধু মানব জীবন না পৃথিবীর যে কোনো জীবনই এই জল ছাড়া কোনোদিন বাঁচতে পারবে না তো এক্ষেত্রে আমরা আজকে যে জল জল নিয়ে যে আমরা ঈশ্বর জল দিবস যে পালন করছি সেটার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের পৃথিবীতে এখন জলের যে ক্রাইসিসটা আস্তে আস্তে বেড়ে যাচ্ছে যে বেড়ে যাওয়ার পিছনে একটাই কারণ আমরা মানব জাতিরা আমাদের সচেতনতার কিছু অভাবের কারণে আমরা সেই আমাদের জলের যে সেই ক্রাইসিসটা আস্তে আস্তে বেড়ে যাচ্ছে এটাকে আমরা হয়তো এই যে বিশ্ব জল দিবস পালনের মাধ্যমে এটাকে আমরা হয়তো এটাকে কমাতে চেষ্টা করছি হয়তো ভবিষ্যতে আমরা আমাদের যে প্রয়োজনের যে জলগুলি আমরা से आशा रखी कथा आज विश्व जल दिवस है आ, हम सबको पता है कि जल जीवन है जल प्राण शक्ति है तो जल का सुरक्षा करना हम सबका जिम्मेदारी है ये मैसेज लेके आज स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर डी डब्ल्यू एस जल जीवन मिशन एक साथ एकीकृत हुए आज हम लोग ये प्रोग्राम यहाँ पे आयोजन किया है आप जो देख रहे हैं ये आई गाड़ी पूरा धर्मनगर में जल का संरक्षण का मैसेज लेके जाएगा जल पानीय जल का एक कियोस्क आज, आज यहाँ पे स्थापित होगा और साथ साथ बी में जो जलाशय है उसका क्लीनिंग भी हम लोग जल विश्व जल दिवस उपरख के हम लोग प्लान किया है तो हर बूंद हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है तो वाटर सोर्सेस को हम लोग प्रोटेक्ट करना है वाटर का वेस्टेज को हम लोग रोकना है ये मैसेज लेके हम लोग आज विश्व जल दिवस पालन कर रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद एग्जीक्यूटिव इंजीनियर डी डब्ल्यू एस और स्वच्छ भारत मिशन टीम को ये प्रोग्राम को इतना सुंदर आयोजन करने के लिए मुझे लगता है कि ऐसे और भी प्रोग्राम्स हम लोग कर पाएगा और जल संरक्षण का ये मैसेज धर्मनगर में हमारा पूरा नॉर्थ त्रिपुरा में हर गांव में पहुंचने के लिए हम लोग इससे हम लोगों को वो मौका मिलेगा वो मैं आशा करती हूँ बहुत बहुत धन्यवाद